भूल गलती, ये कविता लिखी है गजानन माधव मुक्ति बोध जी ने, मैं आज आपको सुनाना चाहता हूं। भूल गलती आज बैठी है जरा बख्तर पहनकर तख्त पर दिल की, चमकते हैं खड़े हथियार उसके दूर तक, आंखें चिलकती हैं नुकीले तेज पत्थर सी, खड़ी है सिर झुकाए सब कतारें बेजुबा बेबस सलाम में, अनगिनत खंभों व मेहराबों थमे दरबारे आमने, सामने बेचैन घावों की अजब तिरसी लकीरों से कटा चेहरा कि जिस पर कांप दिल की भाप उठती है, पहने हथकड़ी वो एक ऊंचा कद, समूचे जिस्म पर लत्तर झलकते लाल लंबे दाग बहते खून के, वो कैद कर लाया गया ईमान, सुल्तानी निगाहों में निगाहें डालता, बेखौफ नीली बिजलियों को फेंकता, खामोश सब खामोश मनसबदार शायर और सूफी, अल गजाली इब्न सिन्ना अल बरूनी आलिम फाजिल सिपे सलार सब सरदार है खामोश, ना मंजूर उसको जिंदगी की शर्म किसी शर्त, ना मंजूर हट इनकार का सिरतान खुद मुख्तार, कोई सोचता उस वक्त छाए जा रहे सल्तनत पर घने साए स्याह, सुल्तानी जरा बख्तर बना है सिर्फ मिट्टी का, वो रेत का सा ढेर शहनशाह, साही धाक का सिर्फ अब सन्नाटा, लेकिन ना जमाना सांप का काटा, भूल आलमगीर मेरी आपकी कमजोरी की स्याह, लोहे का जरा बख्तर पहन खुखार आंख खुखार आ दी जा, वो आंखें सच्चाई की निकाले डालता है, सब बस्तियां दिल की उजाड़े डालता है, करता हमें वो घेर बेबुनियाद बेसिर पैर, सब कैद हैं उसके चमकते ताम झाम में शाही मुकाम में, इतने में हमी में से अजीब करहासा कोई निकल भागा, भरे दरबारे आम में मैं भी संभल जागा, कतारों में खड़े खुदगर्ज बा हथियार बख्तरबंद समझौते सहम कर रह गए, लेकिन उधर उस ओर कोई बुर्ज के उस तरफ जा पहुंचा, अंधेरी घाटियों के गोल्ड टीलों घने पेड़ों में कहीं पर खो गया, महसूस होता है कि ये बेनाम बेमालूम दर्रों के इलाकों में सच्चाई के सुनहरे तेज अक्सों के धुंधलके में मोहिया कर रहा लश्कर हमारी हार का बदला चुकाने आएगा, संकल्प धर्म चेतना का रक्त प्लवित स्वर हमारे ही हृदय का गुप्त स्वर्ण अक्षर प्रकट होकर विकट हो जाएगा। थैंक यू।